हेलो गाइस, वेलकम बैक। तो लास्ट वीडियो में आपने देखा था हमने एक ही बेस से दो चीज़ें बना ली थी। तो अब हम तीसरी चीज़ बनाने जा रहे हैं। तो वही जो हमने बेस बनाया था उसमें डाल दिया था मैंने थोड़ा सत्तू पाउडर, थोड़ी सी डार्क चॉकलेट और अच्छे से इसको जो है नीट कर लिया था। और उसके बाद मैंने इसका एक डो बना करके इसको रख दिया था बटर पेपर पर और फिर इसको बेलन की मदद से मैंने इसको कर दिया था फ्लैट। और रेडी हो गया है हमारा टेस्टी सा हेल्दी प्रोटीन बार। इसको आप खुद भी खाइए, फ्रेंड्स को खिलाइए, अपने घर वालों को खिलाइए, जिसको मन है उसको खिलाइए। मज़े से गिल्ट फ्री होके प्रोटीन बार खाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।